أشهد أن محمد من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما تمام تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے لائق اور زیبا ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار پالنہار خالق و مالک و مدبر ہے جس نے آسمان و زمین اور اس کے درمیان کی چیزوں کو 6 دن میں پیدا فرمایا اور عرش پر مستوی ہوا وہ اللہ جسے عطا کرے اسے کوئی محروم نہیں کر سکتا اللہ جسے محروم کر دے اسے کوئی دے نہیں سکتا جب قیامت ہوگی تو ساری زمین اس کی مٹھی میں ہوگی اور ساتوں آسمان لپیٹ لے گا اپنے داہنے ہاتھ پر اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے برگزیدہ رسولوں پیغمبروں پر خصوصاً نبیوں کے سردار مدینہ کے تاجدار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کی بے پناہ رحمتیں ہوں برکتیں ہوں درود و سلام ہوں معزز و مکرم حاضرین جمعہ بزرگوں نوجوانوں پیارے بچوں اور پس پردہ سننے والی ملت کی غیور ماں و بہنوں آج خطبہ جمعہ کا عنوان ہے بسم اللہ کی اہمیت و فضیلت بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن مجید میں اللہ کی کتاب میں آسمانی کتاب میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کی طرف سے جو وحی نازل ہوئی اس کتاب مبارک میں مقدس میں 114 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آیا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر سورت کے شروع میں آپ پڑھیں گے ہر سورت کے شروع میں سوائے ایک سورت کے اور ایک سورت وہ ہے سور توبہ سور توبہ میں اللہ کی طرف سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اور صحابہ نے جو سیکھا رسول اللہ سے صحابہ نے تابعین کو جو سکھایا وہ ترتیب اس ترتیب میں یہی ملتا ہے کہ ہر سورت کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے سوائے سور توبہ کے سور توبہ ایک سورت ہے جس کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں ہے اور اس کے علاوہ تمام سورتوں میں شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ ہم پڑھتے ہیں اور لکھا بھی جاتا ہے لیکن 114 مرتبہ کیسا ہو رہا ہے 114 مرتبہ اس ترتیب کے علاوہ ایک مرتبہ قرآن مجید میں سورہ نمل میں یہ آیت ہے سورہ نمل کی آیت نمبر 31 سورہ نمل کی آیت نمبر 30 میں اِنَّهُ مِن سُلَيْمَانَ وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ یہ آیت ہے اس طرح سے 114 مرتبہ قرآن مجید میں یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن مجید کی ہر سورت کا حصہ ہے ہر سورت کا حصہ ہے شروع میں ہے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کے حروف 19 ہیں کیا ہم نے کبھی غور کیا اس بات پر کہ قرآن مجید میں بسم اللہ الرحمن الرحیم جو آیا ہے
उसके हरूफ 19 हैं, 19 19 हरूफ हैं, और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में अल्लाह ताला के तीन अस्मा, अल्लाह ताला के तीन मुबारक नाम हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अगर आप पढ़ेंगे तो इसमें तीन अल्लाह ताला के नाम हैं। एक तो अल्लाह, लफ्ज़ अल्लाह है जो अल्लाह ताला का ज़ाती नाम है अल्लाह, और दो सिफाती नाम क्या हैं, अर्रहमान और रहीम हैं। इस तरह से अल्लाह ताला के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में तीन नाम हैं। हम हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अगर देखेंगे तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हम सुबह नींद से बेदार होने से लेकर रात को सोने तक, और सफ़र में, हज़र में, दिन और रात में कई मरतबा हमको शरीयत ने और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको कई मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सिखाया है। कैसे सुबह नींद से बेदार होते हैं और दुआ पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना। इस दुआ के बाद आदमी वॉशरूम की तरफ जाता है, बैतुलखला की तरफ जाता है। वॉशरूम में, बैतुलखला में, टॉयलेट में दाखिल होने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाह पढ़ी जाती है, और कहीं पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अक्सर बिस्मिल्लाह है। बैतुलखला में दाखिल होने से पहले जो दुआ है बिस्मिल्लाह, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुथि वल खबाइथ, ये दुआ पढ़कर हम बैतुलखला में दाखिल होते हैं। उसी तरह बैतुलखला से बाहर आने के बाद जब हम दुआ पढ़ते हैं गुफरान का और वजू शुरू करते हैं, वजू शुरू करें तो पढ़ेंगे बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं है, क्या पढ़ेंगे, वजू शुरू करेंगे तो बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाह पढ़कर वजू शुरू किया जाएगा, और जो शख्स बिस्मिल्लाह पढ़े बगैर वजू कर ले तो उसका वजू नहीं होता, उसका वजू नाकिस ही रहता है। तो चाहिए कि याद से बिस्मिल्लाह पढ़कर वजू शुरू करें। वजू कर लेने के बाद आदमी घर से निकलता है तो पढ़ता है बिस्मिल्लाह ही तवक्कलतु अलल्लाह। घर से निकलते वक्त भी जो दुआ है उसमें भी बिस्मिल्लाह है, बिस्मिल्लाह ही तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। और भी दुआएं हैं, लेकिन घर से निकलें तो पढ़ें। घर से निकलते वक्त में बायां पैर बाहर रखें आप, घर से निकलें बायां पैर यानी लेफ्ट, उल्टा पैर बोलते हैं अपने पास, उल्टा सीधा उल्टा बोलते अपन, यहां हैदराबाद में क्या बोलते हैं, सीधा पैर उल्टा पैर, पहले सीधा पैर डालो, उल्टे हाथ से सलाम न करो, सीधे हाथ से सलाम करो बोलते। तो सलाम तो हाथ से नहीं, जुबान से ही किया जाता है, अल्फाज से अदा किया जाता है, लेकिन ऐसा सिखाते हैं बच्चों को, दोस्त से मिलाते तो बोलते सलाम करो, बोलते ना पहले उल्टा हाथ, यानी बायां हाथ उठाता बच्चा तो अब्बा क्या बोलते, नहीं बेटे सीधे हाथ से करो, बोलते ना सर पे हाथ रखते सलाम वाले। तो वैसे बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह ही तवक्कलतुल्लाह कहकर घर से निकले, बायां पैर रखकर तो बिस्मिल्लाह पढ़कर घर से निकले। उसी तरह से आदमी अब घर से निकलते वक्त में, घर में दाखिल होते वक्त में बिस्मिल्लाह है, और भी दुआएं हैं, सलाम करके दाखिल हों, बिस्मिल्लाह कह के दाखिल हों, घर में दाखिल हों तो बिस्मिल्लाह, घर से निकले तो बिस्मिल्लाह। उसी तरह से आप मस्जिद में दाखिल हों तो बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अल्लाहुम्मा इफ्तह ली अबवाब रहमतिक, मस्जिद में दाखिल हों तो बिस्मिल्लाह, मस्जिद से निकले तो बिस्मिल्लाह, कुरान की तिलावत करें अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम के बाद आप जब भी कोई सूरत पढ़ें, जब भी तिलावत करें तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर ही कुरान की तिलावत करते हैं। नमाज शुरू होती है तो बिस्मिल्लाह से, नमाज में सना पढ़ने के बाद, अऊज़ु बिल्लाह पढ़ने के बाद आदमी पढ़ता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ज़म्मे सूरा पढ़ता है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और मस्जिद से बाहर निकलता है तो बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़लिक व रहमतिक, बिस्मिल्लाह हर जगह पर बिस्मिल्लाह पढ़ाए। जब सुबह के अस्कार पढ़ते हैं तो बिस्मिल्लाह, जैसे बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम, तीन मरतबा पढ़ते हैं ये दुआ सुबह के अस्कार में, ये दुआ है इसको तीन मरतबा पढ़ा जाता है, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम, तीन मरतबा पढ़ा जाता है इसमें भी, सुबह के अस्कार में भी बिस्मिल्लाह है। उसी तरह से खाना शुरू करें, खाना शुरू करें, नींद से बेदार हो गए, घर से निकले, घर में दाखिल हुए, मस्जिद में दाखिल हुए, मस्जिद से निकले, अब खाना खाएं तो बिस्मिल्लाह। अगर खाने के शुरू में भूल जाएं बिस्मिल्लाह कहना, खाना शुरू करते वक्त में अगर भूल जाएं बिस्मिल्लाह कहना, तो दरमियान में जब याद आ जाए कि मैं भूल गया था तो क्या पढ़ना है, बिस्मिल्लाह ही अव्वल हूँ आखिर हूँ। ऐसे ही दूध पिए तो बिस्मिल्लाह, कोई शरबत पिए तो बिस्मिल्लाह, फल खाएं तो बिस्मिल्लाह,
रोटी खाएं तो बिस्मिल्लाह, गोश्त खाएं तो बिस्मिल्लाह। आप कौन सा मौका ऐसा है जहां पर बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी जाती है, बताइए। हर अच्छे काम के लिए बिस्मिल्लाह है, किसी गुनाह के काम में बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ा जाएगा। बदमाश किस्म के लोग ऐसे भी सवालात करते हैं बुराई के बारे में, क्या अभी बिस्मिल्लाह पढ़ना, क्या वहां पे तो औजबिल्लाह पढ़ना है, वहां पे क्या पढ़ना है, वहां पे तो अल्लाह का नाम लेना है लेकिन बिस्मिल्लाह कहना है, क्या अल्लाह का नाम लेना है और औजबिल्लाह पढ़ना है बुराई के बारे में, दूर रहना है उससे, हर अच्छाई में बिस्मिल्लाह कहना है। सुबह हो तो बिस्मिल्लाह, ऐसे ही दूध पीते हैं तो बिस्मिल्लाह, ऐसे ही शाम हो तो, शाम हो जाए, शाम होने लगे यानी दिन ढलने लगे और रात का वक्त आने लगे, शाम का वक्त जब होने लगे तो अपने बच्चों को, अपने नौनिहालों को, अपने नन्हों को घर में ले लो, बोले अल्लाह के नबी, अपने बच्चों को घर में बुला लो और बच्चों को घर में बुलाकर क्या करो, घर के किवाड़ बंद कर लो बिस्मिल्लाह कहकर, जंजीर लगाओ, कुंडा लगाओ, फिर बाद में छोड़ दो बच्चों को, रात हो जाए, दिन ढल जाए, शाम हो जाए तो उसके बाद आप छोड़ सकते हैं बच्चों को खुला, लेकिन शाम के वक्त में बच्चों को घर में बुला लो, क्या पढ़कर, घर के दरवाजे बंद करो तो बिस्मिल्लाह कहकर, खिड़कियां बंद करो तो बिस्मिल्लाह कहकर, और उसी तरह से खाने पीने के बर्तनों को ढक दो, बोले खाने पीने के बर्तनों को ढक दो, पानी का बर्तन है उसको ढक दो, खाने का बर्तन है उसको ढक दो, सालन का बर्तन है उसको ढक दो, रोटियां हैं उसको ढक दो, हर चीज को ढांक दो बिस्मिल्लाह कहकर। अब ढांकते ढांकते आपके पास बर्तन खत्म हो जाए, ढक्कन खत्म हो जाए, ढकने के लिए आपके पास ढक्कन खत्म हो जाए तो पानी की उस बाल्टी पर ढांकने के लिए आपके पास ढक्कन नहीं है तो बिस्मिल्लाह कहकर एक लकड़ी रख दो उसके ऊपर, बिस्मिल्लाह कहकर। आफतें बलाएं नाजिल होती हैं लेकिन बिस्मिल्लाह कहकर ढांकने से कोई मुजर चीज, कोई गलत चीज, कोई गंदी चीज, कोई नुकसान देने वाली चीज उसमें दाखिल नहीं होगी। क्या हुआ, अखबार की रिपोर्ट है, न्यूज है कि रात को जो है दूध गर्म करके फ्रिज में रख दिया गया, सुबह में बच्चे जब उठे तो जो है वही दूध बच्चों को शीशी में भरकर दे दिया गया, बच्चे दोनों शीशी में दूध पिए और दोनों की मौत हो गई। तहकीक करने पर पता चला कि बच्चों की मौत कैसे हुई, तो फ्रिज में तरकारियां भी रखी हुई थी, पालक भी रखी हुई थी, पालक में का कोई हरा छोटा सा सांप निकलकर रेंगता हुआ फ्रिज में इधर उधर तफरी करते करते जाके जो है दूध के हांडी में, दूध के जो है बर्तन में गिर गया, मर गया। माँ ने उसको देखा नहीं, नीचे जाके बैठ गया था, ऊपर से फू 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 के जो है माँ क्या करी, दूध शीशे में डाली, बच्चों को पिला डाली, या गर्म करके भी पिलाई होंगी और उसका जो है शीरा उसमें आ गया, जहर उसमें आ गया दूध में गर्म करने के बाद, माँ देखी नहीं, पिला डाली। तहकीक करने पर पता चला कि जहर आया कहां से दूध में, तो पता चला कि फ्रिज में जो है पालक में का सांप, पालक के कट्टे में का सांप जो है निकल के जाके, तो बिस्मिल्लाह कहकर फ्रिज बंद करो ना, फ्रिज बंद करो बिस्मिल्लाह कहकर, सारी खाने पीने की चीजें फ्रिज में रखी हुई हैं, सारी हांडी बर्तन उसमें रखे हुए हैं, सालन बच गया फ्रिज में, दूध बच गया फ्रिज में, तो फ्रिज को बंद करो, ढक्कन ढांपो बिस्मिल्लाह कहकर, अल्लाह हिफाजत फरमाएगा, अल्लाह ताला हिफाजत फरमाएगा। बात तवील हो जाएगी, आइए खत्म करते हैं बातों को। वो ये कि खाने पीने के बर्तन को बिस्मिल्लाह कहकर ढांक दो, रात हो जाए तो चिराग बुझा दो, ये आग आदम की औलाद की दुश्मन है, चिराग बुझाओ तो बिस्मिल्लाह कहकर। अब चिराग नहीं है, ये बत्तियां हैं, शॉर्ट सर्किट होता है और कुछ भी हो सकता है, हादसा हो सकता है, तो बत्ती बुझाओ, चिराग बुझाओ, चूल्हे में की आग बुझाओ, गैस का स्टोव बंद कर दो। अब लकड़ी और आग के चूल्हों की जगह क्या है, गैस स्टोव है, गैस स्टोव को बंद करो बिस्मिल्लाह कहकर, गैस बंद कर दो बिस्मिल्लाह कहकर, चूल्हा बुझा दो बिस्मिल्लाह कहकर, आग बुझा दो बिस्मिल्लाह कहकर, चिराग बुझा दो बिस्मिल्लाह कहकर। ये नबवी तालीमात हैं हमारे लिए, नबवी तालीमात ये हैं कि चिराग बुझाओ, चूल्हा बुझाओ, आग बुझाकर सो जाओ बिस्मिल्लाह कहकर। और फरमाया अल्लाह के नबी सोमने कि तुम अपने जानवर जबाह करो बिस्मिल्लाह कहकर। अगर लाख रुपए का जानवर है आपका, अभी अभी कुर्बानी का मौसम गया है, अभी अभी कुर्बानी की ईद गुजरी है हमारे पास से, लाख रुपए का जानवर है, 1.5 लाख का जानवर है, लेकिन आप बिस्मिल्लाह न कहें, बिस्मिल्लाह ही अल्लाह अकबर है, दो और भी दुआएं हैं, तो हम जानवर जबा करते हैं रोजमर्रा की जिंदगी में, खाने के लिए, दुकानों में फरोख्त करने के लिए, चिकन सेंटर में मुर्गियां जबा होती हैं, बकरे जबा होते हैं, बैल जबा होते हैं, भैंस जबा होती है,
तो जानवर ज़बह करो बिस्मिल्लाह कहकर, बिस्मिल्लाह ही अल्लाहु अकबर। अगर कोई आदमी जल्दी जल्दी में छुरी पकड़, लोटा पकड़, अरे पानी पिलाया क्या, अरे वो करा क्या, अरे पैर मारता, ये सब बातों में आदमी भूल जाता है कभी। अगर आदमी अनजाने में भूल जाए बिस्मिल्लाह कहना, जानवर ज़बह हो गया, याद आया मैं पढ़ा कि नहीं पढ़ा कि, तो क्या करना, अब पढ़ा कि नहीं पढ़ा कि, मैं अब पढ़ ले, आदमी को चाहिए अब बिस्मिल्लाह पढ़ ले, याद आ जाने पर पढ़ ले। लेकिन कोई आदमी जानबूझकर नहीं पढ़े तो उसका वो जानवर हलाल नहीं होगा। बिस्मिल्लाह कहने से हलाल होता है जानवर। उसी तरह से शिकार करते वक्त में सुधाए हुए और उनको तरबियत याफ्ता जो कुत्ता, जब आप छोड़ते हैं तरबियत याफ्ता कुत्ता छोड़ते हैं, देखिए कुत्ता अगर किसी बर्तन में मुंह डाल दे तो उसको 7 मरतबा धोना पड़ता है। कुत्ता अगर किसी बर्तन में मुंह डाल दे, सिर्फ बर्तन में मुंह डाल दे, वो बर्तन में का सब फेंक दिया, दूध था फेंक दिए, पानी था फेंक दिए, लेकिन उस बर्तन को 7 मरतबा धोना पड़ता है। बिस्मिल्लाह कहकर कुत्ते को छोड़े हैं, बिस्मिल्लाह कहकर छोड़ा हुआ कुत्ता आपके शिकार को, जो भी शिकार की तरफ आप भेजे हैं निशाना साधकर, उसको तरबियत से छोड़ा जाता है, जाओ पकड़ो, तो यह पकड़ता है छीना झपटी करने में। कभी कभी क्या होता है, वो छुड़ाना चाहता है, ये पकड़ना चाहता है, उसमें जो है ना जानवर आपका शिकार कभी फौत हो जाता है। लेकिन बिस्मिल्लाह कहकर छोड़ने से वो आपका शिकार आपके लिए हलाल है। बर्तन में मुंह डाल दिया, उसको 7 मरतबा धोना है, लेकिन शिकार के लिए छोड़ा हुआ कुत्ता बिस्मिल्लाह कहकर छोड़ने से वो आपका शिकार, वो आपका शिकार आपके लिए हलाल है। आपके पहुंचने तक अभी वो दम नहीं तोड़ा और अभी जो है ना थोड़ी जान बाकी है, तो फौरन आपको उसको जुबा करना चाहिए बिस्मिल्लाह कहकर। हाँ, अगर आप निशाना खुद लगा रहे हैं, तीर का निशाना हो या किसी और चीज का निशाना आप लगा रहे हैं, तो निशाना लगाते वक्त में बिस्मिल्लाह कहके मारना है आपको। क्या करना है, आप अपने शिकार को, जहां परमिशन है वहां की बात है, ये यहां की बात नहीं है। बहुत सारे ऐसे शिकार हैं जिसकी परमिशन नहीं है, आपको परमिशन के बगैर कोई काम नहीं, बिल्कुल नहीं। जहां पर शिकार की इजाजत है, जिस जमीन पर, जिस इलाके में, जिस मुल्क में, जिस कंट्री में शिकार की इजाजत है, क्यों कि पहले के पुराने लोगों का शिकार पर ही गुजर बसर हुआ करता था, अक्सरों का जिक्र गुजर बसर शिकार पर होता था, जानवर पालने पर होता था, तिजारत पर होता था। तो जानवर को शिकार करते वक्त में भी बिस्मिल्लाह कहकर, अब उसके बाद अगर वो दम तोड़ दे, जान छोड़ दे, तब भी वो आपके लिए हलाल है। उसी तरह से हाजी हज करने के लिए जाता है, उमरा करने के लिए जाता है, तो हाजी क्या करता है, तवाफ शुरू करता है। हाजी तवाफ शुरू करता है, तो तवाफ शुरू करते वक्त, तवाफ की इब्तिदा जब होती है, हजरे अस्वद को बोसा लेकर या हजरे अस्वद को छूने के बाद, और हजरे अस्वद को छू नहीं सकते तो दूर से इशारा करते हैं, इस्तलाम करते हैं, सीधे हाथ से इस्तलाम करेगा, बाएं हाथ से नहीं, सीधे हाथ से इस्तलाम करते हुए हाथ के इशारे के साथ बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कह के तवाफ शुरू होता है। एक चक्कर पूरी होने के बाद फिर बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर दूसरी चक्कर शुरू होती है, ऐसे ही 7 चक्कर करने के बाद एक तवाफ होता है। तो हाजी तवाफ करता है, अपने तवाफ की इब्तिदा करता है बिस्मिल्लाह कहकर। कितनी अहमियत है बिस्मिल्लाह की, हम क्या समझते हैं बिस्मिल्लाह को, अरे बिस्मिल्लाह है नहीं, बहुत बड़ी बात है बिस्मिल्लाह, बहुत बड़ी बात है बिस्मिल्लाह कहना। वक्त काफी हो रहा है, मैं बात को समेट रहा हूं। बिस्मिल्लाह, तो हाजी तवाफ शुरू करेगा बिस्मिल्लाह कहकर, और उसी तरह से रमी जमरात, रमी करते हैं शैतान को कंकरियां मारते वक्त में बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कह के मारेगा। हर जमरे के पास जाएगा हाजी, कंकरियां मारेगा बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कह के मारेगा, कंकरी मारे या कंकर मारे, बड़ा जो भी मारे, लेकिन बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कह के मारेगा। उसी तरह से आप बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे। बहुत सारे मौके हैं, जैसा कि कोई नजरबद का शिकार हो जाए या कोई मरीज है, मरीज से मुलाकात के लिए जाएं, वहां पर पढ़ें 3 मरतबा बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। मरीज की इयादत को जाएं तो इयादत करने वाला मरीज के पास जब जाए तो 3 मरतबा बिस्मिल्लाह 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 कहे, उसके बाद दुआ पढ़े, अस्अलुल्लाह अलअज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अय्यशफियक, अस्अलुल्लाह अलअज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अय्यशफियक, अस्सल्लाह अलअज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अय्यशफियक। यह दुआ पढ़ने से पहले बिस्मिल्लाह। कोई बीमारी का शिकार हो जाए,
या नजर बद का शिकार हो जाए उसको अगर रुकिया करें तो रुकिया में भी पढ़ेंगे बिस्मिल्लाह अकीक मिन कुल्ली शैइन युदीक मिन शर्रि कुल्ली नफ्सिन अव ऐनिन हासिदिन अल्लाहु यशफीका बिस्मिल्लाह अकीक। क्या पढ़ते हैं? रुकिया करेंगे, कोई नजर बद का शिकार हो जाए, कुछ भी बीमार हो जाए, तो जब उसको रुकिया करते हैं तो रुकिया में भी पढ़ते हैं बिस्मिल्लाह अकीक। मैं अल्लाह का नाम लेकर तुझ पर रुकिया करता हूं, मैं अल्लाह का नाम लेकर तुझ पर दम करता हूं, यह है बिस्मिल्लाह। तो बीमार के पास जाए तो भी पढ़े बिस्मिल्लाह। और आदमी अपनी बीवी का हक अदा करे, शैतान को दूर रखे तो क्या पढ़े? बिस्मिल्लाह। आदमी अपनी बीवी का हक अदा करे, मुबाशरत करे तो भी पढ़े बिस्मिल्लाह। और दुआ है बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्म जन्नबना शैताना व जन्नबिश शैताना मा रज़क़तना। यह दुआ मुबाशरत से पहले, बीवी का हक अदा करने से पहले शौहर को यह दुआ पढ़ना है। और उसी तरह से सवारी पर सवार हो तो बिस्मिल्लाह। अली रजी अल्लाह कहते हैं जब हजरत अली के लिए सवारी लाई गई, मस्जिद में से निकले, सवारी के रिकाब में पांव रखा तो हजरत अली ने कहा बिस्मिल्लाह। सवारी के पुश्त पर बैठ गए तो कहा अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद आपने पढ़ा सुभानल्लज़ी सख़र लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। और आपने कहा कि यही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमने सीखा है। क्या पढ़ा, क्या पता चला? कि सवारी पर सवार होते वक्त भी बिस्मिल्लाह। सवारी फिसलने लगे, पांव फिसलने लगे सवारी के। अब पांव तो नहीं है हमारे सवारियों के, टायर हैं, टायर भी फिसलता है कभी, आदमी गलती से जो है ना ब्रेक लगा देता है, टायर फिसलने लगे तो अरे उरे अरे नहीं है वहां पे, वहां पर भी बिस्मिल्लाह है। बिस्मिल्लाह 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 कहते रहे, आप सवारी संभल जाएगी आपकी इंशाल्लाह। सवारी फिसलने लगे तो बिस्मिल्लाह, सवारी पर सवार हो तो बिस्मिल्लाह, सवारी फिसलने लगे तो बिस्मिल्लाह। और बीमार मर जाता है, मैयत को कब्र में रखते हैं तो बिस्मिल्लाह। मैयत को, हमारे अपने मैयत को, अपने मुर्दे को, हम अपने मुर्दे को मैयत को कब्र में रखें तो पढ़े बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह पढ़ना सिखाया गया मैयत को कब्र में। जब भी भूल जाते हैं लोग, बहुत कम लोग याद रखते हैं कि मैयत को कब्र में रखते हैं। अरे अरे संभल के, मट्ठी गिर रही, मट्ठी गिर रही, कैसे बात है, इधर से एक बात उधर से एक बात, संभलने नहीं देते किसको। तो भी एक मॉनिटर बना दो ना भाई, एक दो आदमियों को बना दो, पूरे का पूरे वहां पे मास्टर बन जाते, सब अपने अपने बातें खबर में मैयत को रख रहे हैं, पूरे अपने अपने चढ़ाते रहते हैं। अरे दो पैरों के बीच में से मट्ठी ना खोलियो, अरे संभल गिर ता, देख फोड़ा पकड़ो, घंपा पकड़ो, अरे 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 मैयत को खबर में रखते हो बिस्मिल्लाह पढ़ना, बिस्मिल्लाह व आला मिल्लत रसूलुल्लाह, मैयत को खबर में रखते हो। ऐसे ही अल्लाह के रसूलों के पास एक सहाबी आए, आकर अल्लाह के नबी से अपने दर्द की शिकायत करने लगे। उस्मान इब्ने आस रज़ियल्लाहु अन्हु आए, अल्लाह के रसूल बदन में फला मुकाम पर दर्द है, कम होने का नाम नहीं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया तीन मरतबा दर्द के मुकाम पर हाथ रखो और पढ़ो बिस्मिल्लाह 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 बिस्मिल्लाह, तीन मरतबा पढ़ो। उसके अंदर पढ़ो अऊज़ु बिइज़्ज़तिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व उहादिरु, यह दुआ पढ़ो भले अल्लाह के रसूल। कितनी मरतबा? तीन मरतबा बिस्मिल्लाह कहो, उसके बाद यह दुआ पढ़ो भले, दर्द इंशाअल्लाह कम कर देगा अल्लाह ताला। हम क्या समझते हैं खाली बिस्मिल्लाह पढ़ने से दर्द हो जाता, कम हो जाता है? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह कम हो जाता है। और बहुत सारे मौके हैं जहां पर बिस्मिल्लाह पढ़ी जाती है। उसके अलावा कुछ बातें, कुछ वाकयात भी मैं आपके गुजार करना चाहता हूं, वक्त काफी हो चुका है, शायद वक्त आगे नहीं बढ़ने दिया जाता होगा यहां पर। वो क्या है कि नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती है, नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से कश्ती तैयार करें, एक काफी बड़ी कश्ती जहाज था वो, उसको तैयार करने के बाद, उसको जो है ना बनाने के बाद, जब वो तैयार हो गया तो नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, नूह अलैहिस्सलाम ने कहा वकाल अरकबू फीहा बिस्मिल्लाहि मजरेहा व मुरसाहा, इसमें सवार हो जाओ। नूह ने कहा कि सवार हो जाओ इसमें, इसका चलना भी अल्लाह के नाम से है और इसका रुकना भी अल्लाह के नाम से है, इसका चलना भी अल्लाह के नाम से है, इसका ठहरना भी अल्लाह के नाम से है। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा इसका चलना भी अल्लाह के नाम से, इसका ठहरना भी अल्लाह के नाम से। ये एक नूह अलैहिस्सलाम का जहाज है, और एक जहाज है गालिबन 1920 या 1912 का जहाज है। उस जहाज का नाम सारी दुनिया को तो मालूम है, क्या नाम है? उस जहाज के नाम पर मैगजीन निकालकर फिल्में बनाकर लोग करोड़पति बन गए, उस जहाज के नाम पर क्या कुछ कमा लिए लोग, लेकिन वो जहाज हाँ तबाह ताराज हो गया। उस जहाज का नाम था टाइटैनिक, बनाने वाला इंजीनियर तमाम टेक्नोलॉजी से आरास्ता उसको किया, कौन सा जहाज? टाइटैनिक। और बहुत कम सहूलतों से, बहुत कम टेक्नोलॉजी के साथ बनाया हुआ जहाज कौन सा था? नूह अलैहिस्सलाम का। फ़क़ाल अरकबू फ़ीहा बिस्मिल्लाहि मजरेहा व मुरसाहा, और यह जहाज, वो नूह अलैहिस्सलाम की बात है कि कहा
अल्लाह के नाम से इसका चलना और अल्लाह के नाम से इसका ठहरना है। आजिजी है इसके अंदर, अल्लाह का नाम लिया जा रहा है, अल्लाह के नाम पर चलाया जा रहा है। और यहां पर तकब्बुर के साथ कहा उसने, इतनी टेक्नोलॉजी के साथ इसको बनाया गया है, गुरूर में आ गया। और इस जहाज में ईमान वाले थे, इस जहाज में ऐसा कुछ नहीं इम्तियाज था, बस क्या था, इस जहाज में VIP लोगों को बुलाया गया था, मुमताज हस्तियों को बुलाया गया था, अजीम शान हस्तियों को बुलाया गया था, नाचने गाने का एहतमाम, शराब नौशी का एहतमाम, जुआ सट्टे का एहतमाम, डांस और हां फर बुराई का एहतमाम किया गया था। और उस बुराई के साथ वो जहाज जब चला तो उसने ऐलान किया कि ये जहाज इतना टेक्नोलॉजी के साथ चला है, इतना टेक्नोलॉजी के साथ इसको संवारा गया है कि जहाज को कायनात की कोई भी हस्ती अगर डुबाना चाहे, इसको बर्बाद करना चाहे तो नहीं हो सकता वाला, इतना गुरूर था। एक एयर कंपार्टमेंट जहाज को ऊपर उठाने संवारने के लिए काफी है, कई एयर कंपार्टमेंट उसके अंदर। और उसके बाद यह तकब्बुर का कलिमा, यह तकब्बुर का जुमला कहा कि इस जहाज को अगर इस कायनात की सबसे अजीम हस्ती खुदा भी इसको चाहे तो नहीं डुबा सकता। पहले ही सफर में डूब गया, क्या हुआ, अटलांटिका के जो है बर्फ की वादियों से टकराया। और आज के दौर में देखेंगे आप, गाड़ी पीछे ले रहे हैं, कार पीछे ले रहे हैं, तो कितनी टेक्नोलॉजी है उसमें, थोड़ा पीछे लेते बोलती बस इशारा करती है, टी टी पौ पौ पी पी करना शुरू कर देती, बोलते पीछे जो है पीछे दूसरी गाड़ी से ना टकरा जाए कहीं, बस बहुत कितना ले लिया पीछे, बस इधर बाजू किसी कार से जा, बहुत तेज रफ्तार में जा रही कार बाजू की कार से जरा खरीब हो गई, कहीं टक्कर होने का अंदेशा है तो बोल देती, पेट्रोल खत्म हो रहा तो बोल रही कार बहुत ही कम हो गया पेट्रोल, अगले आने वाले पेट्रोल पंप पे दला लो। तो ऐसा टेक्नोलॉजी वाला जहाज क्या नहीं बोलेंगे, सामने वादी आ रही है, बर्फ की वादियां आ रही हैं, बर्फ के पहाड़ों से टकरा जाएगा, नहीं बोलेगा क्या, सब कुछ टेक्नोलॉजी के बावजूद भी अटलांटिका के वो बर्फ की वादियों से टकराया और टुकड़े टुकड़े हुआ, गर्क हुआ, डूब गया, अपने मुसाफिरों को लेकर डूबा, अय्याशी करने वालों को लेकर डूबा। तकब्बुर, तकब्बुर अल्लाह की चादर है, बिस्मिल्लाह के बजाय उसने कहा कायनात की अजीम हस्ती भी चाहे तो इसको नहीं डुबा सकती, अस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाह की पनाह। ऐसे कलिमात से आजिज़ी अल्लाह को पसंद है, इनकिसारी अल्लाह को पसंद है। क्या हुआ, डूब गया, सारे लोगों को लेकर डूब गया, तलाश करने वाले तलाश करते रह गए उसके टुकड़ों को, उसके मुसाफिरों को, वलीमा हो गया अंदर वालों का, तो मछलियों का, सबके लिए बेहतरीन लजीज गोश्त का एहतमाम हो गया, इंतजाम हो गया। तो अल्लाह डुबाने पर आ जाए तो, और नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती का यह आलम है कि एक एक मौज पहाड़ से ऊंची, बड़ी बड़ी पहाड़ियों को डुबा दिया था उस तूफान ने, बड़े बड़े चैलेंजेस हैं, मंजिल कहां नहीं मालूम, कहां रुकना नहीं मालूम, कितने दिन का नहीं मालूम, लेकिन अल्लाह के नाम पर चल रही है वो कश्ती, अल्लाह ने हिफाजत फरमाई उस कश्ती की। बिस्मिल्लाह कह लेना चाहिए, बिस्मिल्लाह अल्लाह का नाम लेना चाहिए आदमी को, उठते बैठते चलते फिरते छोटे काम में बड़े काम में अल्लाह का नाम लेना चाहिए। उसी तरह से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज में तशरीफ ले गए, आसमानों के सफर में, आसमानों का सफर मेराज, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक खुशबू आई, बेहतरीन खुशबू, रसूलुल्लाह सल्लम पूछते हैं जिब्राइल ये कैसी खुशबू है, ये कैसी अजीब खुशबू है, जिब्राइल ने कहा अल्लाह के रसूल ये खुशबू माशिता के कब्र से, माशिता और उसकी औलाद, माशिता और उसके बच्चों की कब्र से आ रही है। बोले क्या माजरा है, बोले माशिता फिरौन के घर में खादिमा थी, माशिता तो बिनत फिरौन, ये फिरौन की बेटी की खादिमा, फिरौन की बेटी को तंगा करने वाली वो मोमिना, वो मुसलमान, वो अल्लाह पर ईमान लाई हुई जिसका नाम माशिता, माशिता तो बिनत फिरौन, फिरौन की बेटी की कंगा करने वाली, एक मर्तबा कंगा कर रही थी, कंगा हाथ से छूटा तो उसने बिस्मिल्लाह कहकर उठाया, यह बात उसके कानों में पड़ गई, उसने जाके बाप से शिकायत कर दी, फिरौन ने तलब किया, सवाल जवाब हुए, उसके बाद माशिता अपने ईमान पर डटी रही, उसने बच्चों को तलब किया, सारे लोगों के सामने कहा कि तेल गर्म किया जाए, बड़ी कड़ाई में तेल गर्म किया गया, खौलता हुआ तेल है, माशिता के सामने एक एक बच्चे को, तीन या पांच बच्चे हैं उसके, एक एक बच्चे को जो है तेल में डाल दिया गया, जैसे ही तेल में डाला गया गोश्त अलग हड्डियां अलग, यह मंजर माशिता देख रही है,
माशिदा अपने ईमान पर डटी रही, एक अल्लाह पर ईमान लाई हुई ईमान पर डटी रही, एक बच्चा दूसरा बच्चा। अरे साहब, उंगली कट जाती है तो कितना दर्द होता है, उंगली जल जाती है तो कितना दहल जाता है, हाथ जल जाए, पांव जल जाए। औलाद को तेल में डाल दिया गया। उसके बाद जो गोदी का बच्चा था दूध पीने वाला, बच्चे को अलग कर दिया गया और मां के सामने जो है तेल में डाल दिया गया। माशिता ने कहा फिरौन से कि मेरी एक गुजारिश है, एक रिक्वेस्ट है। तो बोले ठीक है, मान बताओ बताओ क्या है। वो समझा के जो है ना शायद पिघल गई है, हार मान गई है। माशिता ने कहा मेरे मरने के बाद मेरी हड्डियां और मेरे बच्चों की हड्डियां एक कब्र में दफना देना। बोले ठीक है, तेरी ख्वाहिश पूरी कर दी जाएगी। फिरौन ने कहा कि माशिता की शहादत के बाद, यानी माशिता की मौत के बाद, माशिता और उसके बच्चों के हड्डियों को एक कब्र में दफना देना। वही किया गया। ये माशिता की कब्र से क्यों आ रही है खुशबू? ईमान पर डटी रही, बिस्मिल्लाह कहने की पादाश में उसको शहीद कर दिया गया, बिस्मिल्लाह कहने की पादाश में। और भी वाकयात हैं, और भी वाकयात हैं। बिस्मिल्लाह कहने पर यह कब्र से खुशबू आ रही है। अल्लाह ताला ने फिरौन को अजाब से दोचार किया, अल्लाह ताला ने फिरौन को अजाब से दोचार किया, लेकिन अल्लाह चाहता तो फिरौन के महल में ही उसको अजाब दे सकता। अल्लाह इन अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, तफसीर राजी में बात आती है कि अल्लाह ने उसको फिरौन को उसके महल से निकाला, आबादी से निकाला, ले जाकर बियाबान में, रेगिस्तान में, हाँ, और सहरा से निकाल कर अल्लाह ताला ने लेकर गर्क करके उसको समंदर में डुबो कर अल्लाह ने अजाब से दोचार किया। वजह क्या बताई तफसीर राजी में कि फिरौन किसी जमाने में अपने महल पर लिखवाया था बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उसके महल के ऊंचाई पर लिखा हुआ था, जिसके सबब अल्लाह ताला ने उसको वहां पर अजाब नहीं दिया बल्कि वहां से निकाल कर दूर दराज इलाके में ले जाकर अल्लाह ने अजाब से दोचार किया। कई अजाब आए फिरौन के ऊपर, लेकिन हलाकत वाला अजाब जब आया तो अल्लाह ताला ने उसको उसके महल से निकाल दिया। बहकफ बहुत सारी बातें हैं। ऐसे ही प्यारे नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से सफर करके ताइफ तशरीफ ले गए। ताइफ के लोगों को आपने दावत इस्लाम पेश फरमाया, लोगों ने इनकार कर दिया, सताया, पत्थर मारे, लुहलहान कर दिया। आप लोगों से सताए हुए दूर निकलने के बाद एक दरख्त के नीचे, एक बागीचे के एक दरख्त के नीचे आकर बैठे। बागीचे का जो मालिक था, मालिक अलग है और खादिम अलग है। मालिक जो था वो गैर मुस्लिम ही है, दुश्मनों ने इस्लाम में से ही है और कुफर पर ही उमर गया, लेकिन वो दूर से देख रहा है कि लोगों ने उनको सताया है, वो हाशमी नौजवान को सताया है लोगों ने। अब वो जब आकर लोगों से जब छुटकारा मिला तो एक दरख्त के नीचे बैठे हुए हैं। उसने अपने खादिम को भेजा जिसका नाम अद्दास था, अद्दास को अंगूर देकर भेजा, जाकर उनको जो है अंगूर पेश करो, भूख प्यास लगी हुई है। अल्लाह ने रहम दिल में डाला, जाकर अद्दास ने अंगूर पेश किए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अद्दास से पूछा तुम्हारा नाम क्या है और कहां के रहने वाले हो? तो अद्दास ने कहा, गुलाम ने कहा, मुलाजिम ने कहा, बाग के मालिक के गुलाम ने कहा, अद्दास ने, अद्दास उनका नाम है, कहा मैं अद्दास हूं, मेरा नाम अद्दास है और मैं नैनवा का रहने वाला हूं। तो रसूलुल्लाह ने कहा वाह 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 वाह, वो तो मेरे भाई यूनुस का गांव है, मेरे भाई यूनुस की बस्ती का नाम नैनवा है। अच्छा, तो तुम नैनवा के रहने वाले हो। रसूलुल्लाह ने हाथ बढ़ाए, अंगूर लिए और आपने बिस्मिल्लाह कहकर तनावल फरमाए। बिस्मिल्लाह लफ्ज सुनने के बाद नैनवा का ये नौजवान, ये गुलाम अद्दास ने कहा, यह पहली मरतबा मैं आपकी जुबान से पहली मरतबा इस इलाके में सुन रहा हूं, ताइफ में पहली मरतबा सुन रहा हूं। जो लोग हाजी और हमें उमरा करने के लिए जो लोग जाते हैं उनको ताइफ भी ले जाया जाता है। ताइफ जाते हैं लोग, वहां की मस्जिद को देखते हैं और वहां के मुकामात को देखते हैं और जियारत करते हैं मसाजिद की, तो अद्दास, मस्जिद अद्दास भी बताई जाती है। तो अद्दास ने कहा कि पहली मरतबा मैंने बिस्मिल्लाह सुना है, ये कलिमा तो मूसा अलैहिस्सलाम कहा करते थे। तो रसूलुल्लाह ने कहा कि मूसा तो मेरे भाई हैं, मूसा कलीमुल्लाह तो मेरे भाई हैं, ये सुनना था। अद्दास इस्लाम ले आए, अद्दास ने अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह कहा और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बोसा लिया, आपके हाथ को चूमा और कलिमा शहादत पढ़कर इस्लाम में दाखिल होकर वापस लौटा। तो मालिक ने पूछा, बाग के मालिक ने पूछा, क्या कर रहे थे इतनी देर वहां? मैं सब देख रहा था, क्या हो रहा था? वो बोले, तो बोले मैं ईमान ले आ चुका हूं, मैं, वो अल्लाह के रसूल है वो, और वाकई वो अल्लाह के रसूल है, मैंने उनसे बिस्मिल्लाह सुना
और मैंने उनसे बातें पूछी और मैं इस्लाम ले आया। वाकई वो अल्लाह के रसूल हैं, वो सच्चे रसूल हैं, पैगंबर है अल्लाह के। तो ये अद्दास के इस्लाम लाने का सबब बना बिस्मिल्लाह, लफ्ज बिस्मिल्लाह। तो हमको चाहिए कि हम अपनी औलाद को, अपने बच्चों को, अपने घर वालों को हम क्या करें, हाँ, खाना खाते वक्त, घर से निकलते वक्त, सवारी पर सवार होते वक्त में बिस्मिल्लाह पढ़ना सिखाएं, खुद भी इसका एहतमाम करें, मामूली ना समझे, छोटी बात ना समझे, हम बिस्मिल्लाह का खूब एहतमाम करें, बिस्मिल्लाह की फजीलत को दिल में और अपनी रूह में बसा लें। अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ रब्बुल जलाल हम तमाम को कहने सुनने के साथ अमल की तौफीक अता फरमा, हमें ज्यादा से ज्यादा अल्लाह का नाम लेने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह का नाम लेते रहने और मरते दम तक अल्लाह का नाम लेने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह का खाते हैं, अल्लाह का पीते हैं, अल्लाह की जमीन पर जिंदगी गुजारते हैं, अल्लाह की दीवी जिंदगी है, हर लम्हा अल्लाह का नाम लेने की हमें तौफीक अता फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। أشهد أن محمد